हैप्पी होली गाइस, दिस इज़ वानी यादव एंड यू आर वाचिंग ऑन ईज इंग्लिश। तो आज हमने सोचा कि हम होली आने वाली है तो कुछ होली पे अच्छा सा इंटरेस्टिंग सा किया जाए। तो मैंने सोचा क्यों ना होली की सारी इंग्लिश आपको सिखा दी जाए, हर चीज़ को क्या बोलते हैं। तो चलिए आज हम यही सीखते हैं। पहला सेंटेंस तो हमारा यही है कि होली आने वाली है। तो होली आने वाली है, इसके लिए आप क्या बोलोगे? आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, होली इज़ अराउंड द कॉर्नर। होली इज़ अराउंड द कॉर्नर। होली का सबसे फेवरेट जो सेंटेंस है, बुरा ना मानो होली है। तो इसके लिए हम इंग्लिश में बोलते हैं डोंट माइंड इट्स होली। डोंट माइंड इट्स होली। और यू कैन से डोंट गेट ऑफेंड इट्स होली। डोंट गेट ऑफेंड इट्स होली। आज की वीडियो में पहले हम हर चीज़ की इंग्लिश देखेंगे, उसके बाद उन वर्ड्स का सेंटेंस में यूज़ देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। पहला वर्ड है होली। होली को हम फेस्टिवल ऑफ कलर्स भी बोलते हैं, फेस्टिवल ऑफ कलर्स। दूसरा वर्ड है गुलाल या अबीर। इसे हम कलर्ड पाउडर बोलते हैं, कलर्ड पाउडर। आपके यहाँ गुलाल या अबीर को क्या कहते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर है कच्चा रंग। होली में दो तरह के रंग खेले जाते हैं, एक कच्चा रंग और एक पक्का रंग। कच्चा रंग को हम सॉफ्ट कलर बोलते हैं, सॉफ्ट कलर। और पक्का रंग को हम कहते हैं स्ट्रॉन्ग कलर या फिर सॉलिड कलर, जो आसानी से छूटते नहीं हैं। स्ट्रॉन्ग कलर या फिर सॉलिड कलर। होली पे हम पानी के गुब्बारे भी यूज़ करते हैं, जिन्हें वाटर बॉम्ब्स बोलते हैं या फिर वाटर बलून्स भी बोलते हैं। वाटर बॉम्ब्स या वाटर बलून्स। पिचकारी को हम इंग्लिश में बोलते हैं वाटर गन या फिर स्क्विर्ट गन या फिर वाटर पिस्टल, या हम स्क्वर्टर भी बोल सकते हैं। वाटर गन, स्क्विर्ट गन, वाटर पिस्टल और यू कैन से स्क्वर्टर। पिचकारी बोलने के लिए हमारे पास 4 वर्ड हो गए। पिचकारी मारना को हम इंग्लिश में स्क्विर्ट बोलते हैं, स्क्विर्ट। पिचकारी मार दो उसे, स्क्विर्ट। होली के दिन होलिका तो जलती ही जलती हैं, तो उन्हें हम इंग्लिश में बोन फायर कहते हैं, बोन फायर। जब होलिका जलती हैं तो उनमें हम कंडे या उपले डालते हैं। हमारे यहाँ तो कंडा बोलते हैं, कहीं कहीं पे उपला बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं ज़रूर बताइएगा। तो कंडा या उपला को इंग्लिश में बोलते हैं काऊ डंग केक, या फिर आप सिंपली डंग भी बोल सकते हो, काऊ डंग केक या फिर सिंपली डंग। जब होलिका जलती है तो उसके चारों तरफ लोग चक्कर लगाते हैं। उस चक्कर लगाने को इंग्लिश में रिवॉल्व कहते हैं, रिवॉल्व। फिर आई हमारी भांग। इसके बिना तो होली ही अधूरी है, तो भांग को इंग्लिश में हैम्प बोलते हैं, हैम्प। घिसे पुराने कपड़े। होली के दिन तो लोग मोस्टली यही पहनते हैं, घिसे पुराने कपड़े। बहुत कम लोग होते हैं कि न्यू क्लोथ्स पहनते हैं, नहीं तो सब घिसे पुराने कपड़े ही पहनते हैं। तो अगर घिसे पुराने कपड़े हैं तो उन्हें इंग्लिश में कैसे बोलें? वॉर्न आउट क्लोथ्स, वॉर्न आउट क्लोथ्स। अब नंबर आया होली की फेवरेट मिठाई गुजिया का। इसे कहते हैं स्वीट डीप फ्राइड डम्पलिंग, स्वीट डीप फ्राइड डम्पलिंग। आपके यहाँ गुजिया को क्या बोलते हैं, ये भी ज़रूर बताइएगा। फिर है हमारा पापड़। अब गुजिया के लिए तो बनती नहीं, उसके साथ पापड़ तो बहुत ज़्यादा बनते हैं, तो पापड़ को इंग्लिश में हम कहते हैं पॉपडम, पॉपडम। हल्के नशे में। जब लोग भांग पी लेते हैं तो हल्के नशे में हो जाते हैं, तो अगर कोई इंसान हल्के नशे में है तो फिर हम उसके लिए वर्ड यूज़ कर सकते हैं टिप्सी, टिप्सी। फिर है उलीचना या उलचना। पानी उलचते हैं ना एक दूसरे के ऊपर, तो उसे हम इंग्लिश में स्प्लैश बोलते हैं, स्प्लैश। अब आप किसी के ऊपर भर के बाल्टी से पानी डाल दें तो कहते हैं ना छपाक से पानी डाल दिया उसने, तो इसे इंग्लिश में बोलते हैं टू डैश वाटर, टू डैश वाटर। होली में ठंडाई तो ज़रूरी बनती है, तो उसे हम बोलते हैं नटी ड्रिंक, नटी ड्रिंक। कुछ लोगों के यहाँ मठरी भी बनती है, तो मठरी को इंग्लिश में बोलते हैं फ्लैकी बिस्किट, फ्लैकी बिस्किट। फिर आए मालपुए। मालपुए को इंग्लिश में हम बोलते हैं पैनकेक, पैनकेक। ये सब तो हो गए हमारे वर्ड्स। अब हम इन वर्ड्स का यूज़ करके सेंटेंसेस बनाएंगे। तो चलिए सेंटेंस बनाना सीखते हैं। चलो होलिका जलाते हैं, लेट्स लाइट द बोन फायर, लेट्स लाइट द बोन फायर। उसके चारों ओर चक्कर लगाओ, रिवॉल्व अराउंड द बोन फायर, रिवॉल्व अराउंड द बोन फायर। अब ऐसी मान्यता है कि होलिका के चारों तरफ चक्कर लगाने से पुण्य मिलता है या कुछ भी मतलब अच्छा होता है। तो अगर आपको ये बोलना है कि होलिका जलाओ और उसके चारों ओर चक्कर लगाओ, देन यू कैन से लाइट द बोन फायर एंड रिवॉल्व अराउंड द बोन फायर, या फिर लाइट द बोन फायर एंड रिवॉल्व अराउंड इट। अनुष्ठान करो, डू द रिचुअल्स, डू द रिचुअल्स। कुछ लोग करते हैं होलिका के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, उसके बाद पूजा करते हैं। तो अगर आपको ये बोलना है कि होलिका के चारों तरफ चक्कर लगाओ और फिर अनुष्ठान करो, देन यू कैन से
revolve around the bonfire and do the rituals. Revolve around the bonfire and do the rituals. चलो होली खेलते हैं. Let's play होली. Let's play होली. मुझे कच्चे रंग से होली खेलना पसंद है. I prefer to play होली with soft colors. I prefer to play होली with soft color. जो पक्के रंग होते हैं वो जल्दी छूटते नहीं हैं, तो ज़्यादातर लोग यही चूज़ करते हैं कि वो कच्चे रंग से होली खेलें. वैसे मैं अपना बताऊं तो मैं भी कच्चे रंग से ही होली खेलना पसंद करती हूँ. तो आपको बोलना है, अगर आपको ये बोलना है कि मुझे कच्चे रंग से होली खेलना पसंद है, देन यू कैन से आई प्रेफर टू प्ले होली विद सॉफ्ट कलर्स. आई प्रेफर टू प्ले होली विद सॉफ्ट कलर्स. बट कुछ लोग होते हैं जिन्हें पक्के रंग से भी होली खेलना पसंद है, तो वो ये बोल सकते हैं आई प्रेफर टू प्ले होली विद हार्ड कलर या फिर सॉलिड कलर. आई प्रेफर टू प्ले होली विद हार्ड कलर और सॉलिड कलर. उसे पकड़कर उसके चेहरे पर रंग लगा दो. ग्रैब हिम एंड स्मीयर कलर ऑन टू हिज फेस. ग्रैब हिम एंड स्मीयर कलर ऑन टू हिज फेस. मेरा चेहरा मत रंगो. डोंट कलर माई फेस. डोंट अप्लाई कलर ऑन टू माई फेस. और यू कैन से डोंट स्मीयर कलर ऑन टू माई फेस. जैसे लोग पकड़ के होली में पकड़ते हैं और रंग लगाते हैं, तो सबसे पहले आपके चेहरे को ही लगाते हैं. तो अगर आपको ये कहना है कि मेरा चेहरा मत रंगो, देन यू कैन से डोंट कलर माई फेस, और डोंट अप्लाई कलर ऑन टू माई फेस, और डोंट स्मीयर कलर ऑन टू माई फेस. तो यहाँ पे 3 तरीके से आप बोल सकते हो. उसने मेरे चेहरे पर गुलाल लगा दिया. ही हैज़ स्मीयर्ड कलर पाउडर ऑन टू माई फेस. ही हैज़ स्मीयर्ड कलर पाउडर ऑन टू माई फेस. अब अगर कोई आपको पकड़ता है और आप कहते हो मेरे चेहरे पर रंग ना लगाओ, तो स्पेशली वो आपके चेहरे पर ही लगाता है. तो अगर आपको ये बोलना है कि उसने मेरे चेहरे पर गुलाल लगा दिया, देन यू कैन से ही हैज़ स्मीयर्ड कलर पाउडर ऑन टू माई फेस. ही हैज़ स्मीयर्ड कलर पाउडर ऑन टू माई फेस. उसने मेरे चेहरे को बुरी तरह से रंग दिया. ही कलर्ड माई फेस क्रूडली. और यू कैन से ही हैज़ कलर्ड माई फेस रफली. 2 तरीके से आप बोल सकते हो कि उसने मेरे चेहरे को बहुत बुरी तरीके से रंग दिया. तो आप बोलिए ही कलर्ड माई फेस क्रूडली और ही हैज़ कलर्ड माई फेस रफली. उसका चेहरा रंगों से सना हुआ है. हर फेस इज़ स्मीयर्ड विद कलर्स. हर फेस इज़ स्मीयर्ड विद कलर्स. होली के दिन तो आप देखते हो सबका चेहरा रंगों से सना होता है. तो अगर आपको ये बोलना है कि उसका चेहरा रंगों से सना हुआ है, देन यू कैन से हिज और हर. किसी का भी आप यूज़ कर सकते हो. अगर फीमेल है तो हर, मेल है तो हिज. हर फेस इज़ स्मीयर्ड विद कलर्स. हर फेस इज़ स्मीयर्ड विद कलर्स. हर होली मेरे घर की दीवारें रंगों से भर जाती हैं. एवरी होली द वॉल्स ऑफ माई हाउस गेट डब्ड विद कलर्स. एवरी होली द वॉल्स ऑफ माई हाउस गेट डब्ड विद कलर्स. मेरी आँखों में रंग चला गया है. I have got color into my eyes. I have got color into my eyes. अब अगर रंग खेलते हुए आपकी आंखों में कलर चला गया, वैसे तो आपको सावधानी से खेलना है, बट अगर चला जाता है तो आप उसे इंग्लिश में बोलिए I have got color into my eyes. पिचकारी भरो जल्दी. Fill the water gun quickly. और you can say fill the water pistol quickly. गुब्बारे भरो. Make the water bombs. और you can say fill the balloons with water. Fill the balloons with water. Make the water bombs. Make the water bombs. राहगीर पर पानी डालो. Throw the water bombs on the passers-by. Throw the water bombs on the passers-by. अब जो रास्ते से जा रहे होते हैं उनके ऊपर बच्चे एक्साइटमेंट में फेंकते हैं ना, बलून मतलब गुब्बारे पानी से भरे हुए फेंकते हैं. तो जल्दी से खुश होकर जो रास्ते से जो लोग जा रहे होते हैं उनके ऊपर फेंकते हैं. तो जो लोग रास्ते से जा रहे होते हैं उन्हें हम राहगीर कहते हैं. तो आपको इंग्लिश में बोलना है थ्रो द वाटर बॉम्ब्स ऑन द पासर्स बाई. तुमने मुझे भिगो दिया. यू हैव ड्रेंच्ड मी. यू हैव ड्रेंच्ड मी. ड्रेंच मतलब होता है भिगा देना. तो अगर आपको बोलना है कि तुमने मुझे भिगा दिया, तो आप बोलिए यू हैव ड्रेंच्ड मी. यू हैव ड्रेंच्ड मी. उसे पिचकारी मारो. स्क्वैट एट हिम. स्क्वैट एट हिम. वह मुझ पर पिचकारी मार रहा है. ही इज़ स्क्वर्टिंग वाटर एट मी. ही इज़ स्क्वर्टिंग वाटर एट मी. वह मुझ पर पिचकारी मार रहा है. ही इज़ स्क्वर्टिंग वाटर एट मी. अपने छोटे भाई पर पिचकारी मत मारो.
डोंट स्क्विट वाटर एट योर यंगर ब्रदर। डोंट स्क्विट वाटर एट योर यंगर ब्रदर। या फिर अगर आपको ये बोलना है कि अपने बड़े भाई पर पिचकारी मत मारो, देन यू कैन से डोंट स्क्विट वाटर एट योर एल्डर ब्रदर। डोंट स्क्विट वाटर एट योर एल्डर ब्रदर। वह काँप रहा है, ही इज़ शिवरिंग। ही इज़ शिवरिंग। ज़्यादा अगर पानी से भीग जाते हैं तो लोग काँपने लगते हैं ना, जो छोटे होते हैं उससे उन्हें ठंड जल्दी लग जाती है। तो अगर वो काँपने लग रहे हैं तो आप बोलिए ही इज़ शिवरिंग। ही इज़ शिवरिंग। उसे और मत भिगोना, डोंट ड्रेंच हिम एनी मोर। डोंट ड्रेंच हिम एनी मोर। अब कहते हैं ना लोग कि वो काँप रहा है, उसे अब और मत भिगाना। तो अगर आपको ये बोलना है कि वह काँप रहा है, उसे और मत भिगोना, देन यू कैन से ही इज़ शिवरिंग, डोंट ड्रेंच हिम एनी मोर। ही इज़ शिवरिंग, डोंट ड्रेंच हिम एनी मोर। उसने मुझ पर छपाक से पानी डाला, ही डैश्ड वाटर ऑन मी। ही डैश्ड वाटर ऑन मी। छपाक से पानी डालना को डैश्ड बोलते हैं ना, हमने आगे पढ़ा था वर्ड मीनिंग में। तो आप बोलिए उसने मुझ पर छपाक से पानी डाला, ही डैश्ड वाटर ऑन मी। उसने भांग पिया, ही हैज़ कंज्यूम्ड हेम्प। ही हैज़ कंज्यूम्ड हेम्प। वो हल्के नशे में है, ही इज़ टिप्सी एट द मोमेंट। वो हल्के नशे में है, ही इज़ टिप्सी एट द मोमेंट। आप बोलते हो ना कि उसने भांग पिया है इसलिए अभी वो हल्के नशे में है, तो आप इसे इंग्लिश में बोलिए ही हैज़ कंज्यूम्ड हेम्प, सो ही इज़ टिप्सी एट द मोमेंट। ही हैज़ कंज्यूम्ड हेम्प, so he is tipsy at the moment. I hope that you liked the video. Please subscribe the channel if you like the video. Happy Holi again to all of you.